सुनो कहानी में खुश आमदीद। हम लाए हैं आपके लिए रंग बिरंगी नई पुरानी कहानियाँ। हमारी आज की कहानी का नाम है पहाड़ जिसे चिड़िया अच्छी लगती थी। अपनी ज़बां में अपने मकाम में झांक के देखे सारे जहां में, आंखें मूंदो चुप हो जाओ, कानों को तुम इस पे लगाओ। शुरू हुई फिर खत्म कहानी, आओ बच्चों सुनो कहानी। इसी रेगिस्तान के बीच एक पत्थर या पहाड़ था। इस पर न तो कोई पौधा उगता, न कोई जानवर और परिंदा रहता। सूरज से वो गर्मी पाता, हवा इसे ठंडा रखती। अगर इसे किसी के छूने का एहसास था तो वो थी बारिश या बर्फ। वो दिन रात आसमान पर आते जाते बादलों को देखता। उसे सूरज के आने जाने के रास्ते पता थे। वो चांद को निकलते और छुपते देखता। साफ शफाफ रातों में वो इधर उधर घूमते सितारे देखता। इसके सिवा देखने को कुछ नहीं था। फिर एक दिन एक छोटी सी चिड़िया आई। पहले तो वो पहाड़ के ऊपर चक्कर लगाती रही, फिर पहाड़ की एक चट्टान से टेक लगाकर गुनगुनाने लगी। पहाड़ को सुरों की आवाज़ बहुत अच्छी लगी। उसको चिड़िया के छोटे छोटे पंजों का एहसास और उसके नर्म परों का छूना भी बहुत अच्छा लगा। तुम कौन हो? पहाड़ ने पूछा। मैं चिड़िया हूँ और मेरा नाम खुशी है। मैं बहुत दूर से आई हूँ। जब बाहर आती है तो मैं अपना घोंसला बनाने के लिए अच्छी सी जगह तलाश करने निकल आती हूँ। बस थोड़ी देर आराम करके मैं उड़ जाऊंगी। क्या तुम ठहर नहीं सकती? चिड़िया ने मना करते हुए कहा। जहाँ मैं घोंसला बनाती हूँ वहाँ हर तरफ हरियाली ही हरियाली होती है। यहाँ न खाने को कुछ है और न पीने को। तुम दोबारा आओगी? पहाड़ ने फिर पूछा। खुशी कुछ देर खामोश रही, फिर कहने लगी। मैं दूर तक सफ़र करती हूँ और रास्ते में कई पहाड़ों पर सस्ताती हूँ, लेकिन आज तक किसी ने मेरे आने जाने की परवाह नहीं की। मैं तुम्हारे पास ज़रूर आऊँगी, लेकिन सिर्फ मौसम बहार में। तुम चली जाओगी इसका तो मुझे दुख होगा, लेकिन जाकर दोबारा नहीं आओगी ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकूँगा। चिड़िया ने कुछ सोचकर कहा। पहाड़ हमेशा से हैं और हमेशा रहेंगे, लेकिन चिड़ियों की ज़िंदगी बहुत मुख्तसर होती है। मैं अगर हर मौसम बहार में आई तब भी 2-4 मरतबा ही आ सकूंगी, मगर मेरा वादा है कि मैं अपनी एक बेटी का नाम भी खुशी रखूंगी। जब मैं नहीं रहूंगी तो वो आएगी और वो भी अपनी एक बेटी का नाम खुशी रखेगी। इस तरह हर मौसम बहार में एक खुशी तुम्हारे पास ज़रूर आएगी। ये कहकर खुशी ने अपने पर फैलाए और उड़ गई। पहाड़ उसे देखता रहा, यहाँ तक कि वो आंखों से ओझल हो गई। इसके बाद साल हा साल हर मौसम बहार में एक छोटी सी खुशी पहाड़ के पास आती। इसकी किसी चट्टान पर बैठती और गीत गुनगुनाती। हर मर्तबा पहाड़ कहता, क्या तुम हमेशा के लिए मेरे पास नहीं रह सकती? और हर मर्तबा खुशी कहती, नहीं ये मुमकिन नहीं, मगर अगले मौसम बहार में मैं फिर आऊँगी। पहाड़ उदास हो जाता और शिद्दत से अगली बहार का इंतज़ार करता। इसी तरह 99 बहारें आईं और चली गईं। जब 100वीं बहार आई और खुशी के जाने का वक्त आया तो पहाड़ का दिल टूट गया। इसके सख्त पत्थरों में दरारें पड़ गईं और इनसे आंसू उमड़ आए। उड़ते उड़ते खुशी ने पलट कर देखा, पहाड़ के आंसू झरने बनकर बह रहे थे। अगले मौसम बहार में खुशी फिर गीत गाती आई, मगर इस मर्तबा इसकी चोंच में एक बीज था। खुशी ने वो बीज पहाड़ के सख्त पत्थरों के दरमियान बहते झरनों के पास दबा दिया। हमेशा की तरह इसने गीत गुनगुनाया, कुछ देर ठहरी और उड़ गई। पहाड़ के आंसू झरने बनकर बहते रहे। बीज से जड़ें निकलीं और आहिस्ता आहिस्ता पत्थरों में फैलने लगीं। पत्थरों में दरारें पड़ीं और जड़ों को इनसे पानी मिला। मिट्टी नरम हुई, इससे खुराक मिली। बीज से एक कौंपल फूटी और देखते देखते इसमें बहुत ही हरी हरी नरम शाखें निकल आईं। लेकिन पहाड़ को खुशी के जाने के सिवा किसी चीज़ का एहसास नहीं था। अगली बहार आई और खुशी एक और बीज लाई। इसी तरह हर मौसम बहार में वो एक बीज लाती।
اسے کسی جھرنے کے قریب دبا دیتی، پہاڑ کو گیت سناتی اور اڑ جاتی۔ پہاڑ روتا رہتا۔ کئی سال یوں ہی گزر گئے۔ بیج سے پودے نکلے، سخت پتھر نرم مٹی میں تبدیل ہونے لگے اور اس مٹی میں گھاس، پھول اور پودے پھلنے پھولنے لگے۔ ان پھول پودوں کی جڑوں نے پہاڑ کے اندر پڑی دراڑوں کو بھرنا شروع کر دیا۔ پہاڑ کا دکھ کم ہونے لگا اور اس کو آس پاس کی بدلتی دنیا اچھی لگنے لگی۔ اس کے بہتے آنسو خوشی کے آنسوؤں میں بدل گئے۔ ہر سال خوشی آتی، بیج لاتی، اور جب وہ آتی پہاڑ ہنستا، گنگناتا اور جھرنے بہتے۔ پہاڑ ہرا بھرا ہو جاتا۔ جب بھی خوشی آتی پہاڑ کہتا، کیا تم میرے پاس رہ نہیں سکتی؟ لیکن خوشی بھی کہتی، نہیں، لیکن میں اگلے سال پھر آؤں گی۔ کئی سال اور بیت گئے۔ جھرنے دور دور تک بہنے لگے۔ جہاں تک نظر جاتی ہر چیز ہری بھری ہوتی۔ ہوا کے ساتھ اڑ کر آنے والے کیڑے پتوں میں گھر بنانے لگے۔ ہریالی اور سبزہ دیکھ کر جانور دور دراز سے پہاڑ پر آ کر بسنے لگے۔ پھر ایک موسم بہار ایسا آیا کہ خوشی آئی اور اپنی چونچ میں بیج کی بجائے تنکے لے کر آئی۔ وہ سیدھی اس پیڑ پر گئی جس کا بیج وہ سب سے پہلے لائی تھی۔ اس نے گھونسلہ بنانے کے لیے تنکے شاخ پر رکھے اور ہلکے سروں میں گانے لگی، میں خوشی ہوں اور تمہارے پاس ہمیشہ رہنے آئی ہوں۔ چڑیا اس میں، طوطے اس میں، ہرن زرافے، ہاتھی اس میں، چندا ماموں جھل مل تارے۔